हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त अनीस। आप हैं मेरे चने चित्रकूटी में। देखिए दोस्तों, मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ इन बारिश के सीजनों में जो आपके पौधों में देखिए जैसे फंगस की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। देखिए ये जो फंगस की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है और कुछ जाले वगैरह लगने शुरू हो जाते हैं। बहुत सारे इंसेक्ट्स का जो है अटैक होने शुरू हो जाता है। उसके लिए मैं आपको कुछ फंगीसाइड दिखाना चाहता हूँ। देखिए ये हमारा एक इंसेक्टिसाइड है। ये आप किसी भी जो है वहाँ शॉप से जा कर के ले सकते हैं, जहाँ पर खेती वाली चीज़ें मिलती हैं। कहीं पर भी आसपास से आप अपने ला सकते हैं इसे। और ये थोड़ा हार्ड होता है बट काम एक बार में बहुत अच्छा करता है। इसे आप जो है 1 लीटर पानी में इसे मिला करके 1 ग्राम दीजिए, मतलब 5 लीटर पानी में आप 5 ग्राम मिला लीजिए और इसे आप स्प्रे कर दीजिए। बहुत अच्छा वर्क करता है। और एक ये है जिसमें हमारा कार्बेंडाजाइम और माइनकोजेब, ये इतना है। और ये जो है क्या करता है कि सिस्टमेटिक और कॉन्टैक्ट फंगिसाइड दोनों है। और जैसे कि आपके उसमें कर्ल हो जाता है या फिर जो गुलाब में जो ब्लैक कलर का फंगस लगता है, उसके लिए सबसे बेस्ट होता है ये। उनके लिए बिल्कुल बेस्ट ही बना हुआ है। और ये मुझे सांप से भी ज़्यादा जो है रिजल्ट अच्छे देता है। मुझे एक बार स्प्रे करने की ज़रूरत पड़ती है और फिर मुझे पूरे सीजन जो है स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। एक बार केवल मैं बारिश के दिनों में केवल स्प्रे कर देता हूँ, फिर पूरे साल भर मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये देखिए मैं एक बार लेकर के आऊँ 50 ग्राम। इसका आपको 5 ग्राम 1 लीटर पानी में मिला करके आपको स्प्रे करना है। और देखिए ग्रीन है, इसमें आपको कॉटन रखनी है, बट उतनी ज़्यादा आपको जो है दिक्कत भी नहीं होगी, उतना ज़्यादा बदबू भी नहीं करता है। और लेकिन अपना वर्क बहुत अच्छा करता है, इस वजह से मैं इसको ज़्यादा प्रेफर करता हूँ हमेशा। और आप देख सकते हैं कि जैसे इन बारिश के दिनों में आपके मिर्च के पौधों में या फिर भिंडी के पौधों में या फिर और किसी पौधों में जैसे आपको लीफ कर्ल की प्रॉब्लम आती है, जैसे हिबिस्कस में आपको मैक्सिमम लीफ कर्ल की प्रॉब्लम आती है, उसके लिए आपको मैनकोजेब, ये देखिए मैनकोजेब जो है आपको इस प्रोडक्ट की ज़रूरत पड़ती है, जो कि इसमें 63% है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। और अगर आप देखेंगे तो इसका प्राइस भी ज़्यादा नहीं है, इसका प्राइस 50 रुपये है। और लेकिन ये 50 ग्राम है, बहुत ज़्यादा आपको आप इसको तकरीबन 50 बार यूज कर सकते हो अच्छे तरीके से। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको इसे चलिए यूज करके बताता हूँ कैसे यूज करते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैं इसे बिल्कुल नाप करके लाया हूँ और देखिए ये बिल्कुल 5 ग्राम है। और ये देखिए मैंने इसे यहाँ से फाड़ करके निकाला हुआ है। और जो ये हमारा एविडेंट था इसको हमने इसमें पूरा डाल दिया हुआ है। लेकिन आप पूछ रहे हो कि मैंने 5 लीटर पानी मिलाना था, लेकिन मैं 1 लीटर वाली बोतल में ही इसे मिला रहा हूँ। लेकिन आपको बताने का तरीका बता रहा हूँ, बनाने का तरीका बता रहा हूँ, जो आप स्टोर करके रख सकते हैं। इसमें कोई जो फंगिसाइड ही है तो आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखिए हमने इसको, जैसे हम इसे डायरेक्ट बोतल में नहीं डाल सकते हैं। अगर आपको मेजर करके डालना है तो आप किसी चम्मच की सहायता से डालिए या फिर पुड़िया बना करके डालिए। और इसे आप धीरे धीरे डाल दीजिए पूरा। ये देखिए आपने 5 ग्राम डाल दिया इसमें। अब आपको क्या करना है कि ये फुल बॉटल आपको वाटर भर लेना है और इसे मिला करके तकरीबन आपको 2.5 से 3 घंटे, कम से कम 2.5 से 3 घंटे के लिए आपको छोड़ देना है। मैं तो कहूँगा आप 4 घंटे इसे आइडियल मान के चलिए और इसे छोड़ दीजिए रख करके। और फिर आपको इसका 100 ml वाटर आपको पर लीटर में मिला करके आपको स्प्रे करना होगा, जो कि आपके लिए सबसे बेहतरीन तरीका होगा। इसलिए इस वजह से, क्योंकि अगर आपके पास मान लीजिए बहुत ज़्यादा पेड़ हैं और आपको एक पौधे में अगर 1 लीटर लग जा रहा है, आपके पास 7-8 पौधे हैं, तो फिर आप फिर बार बार बनाएंगे। इस वजह आप एक बार लिक्विड बना करके रख लीजिए और फिर उसको आप अपना ये थोड़ा थोड़ा यूज करते रहिए, स्प्रे करते रहिए, वो आपके लिए सबसे बेहतरीन तरीका होगा। तो आज आपके लिए यही शेयर करना था दोस्तों। अगर मैं आपको अपना गार्डन दिखाऊं तो देखिए ये मैक्सिकन पिटूनिया है। इसके 3 कलर ही अवेलेबल होते हैं। ये आगे वाला पिंक है, ये वाइट है
ये पर्पल है, ये भी वाइट है, और ये बीच वाला मैंने इसे अभी प्रून कर दिया हुआ है, और ये भी हमारा पर्पल ही था। और ये देखिए इधर साइड हमारे जो है पिटूनियाज हमारे जो है ये भी अपना अब फ्लावरिंग पर आ गए हैं, और आज कई रंगों के ये खिले हैं, पीछे साइड भी खिले हैं। रोजेज भी ब्लूम करने लगे हैं, बट मेरे हिबिस्कस अभी ब्लूम नहीं कर रहे हैं, देखिए क्योंकि इनमें फंगस का अटैक हुआ है। और ये रोजेज कुछ इंग्लिश रोजेज हैं जिनमें अब न्यू फ्रूटिंग से स्टार्ट हो गई हैं, कुछ ड्राई भी हो गए हैं इस साल, लेकिन कुछ अभी चल रहे हैं। और देखिए मेरे अनार पर एक फ्लावरिंग भी आना शुरू हो गई है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि गार्डन को आप जितना अच्छा सिक्योर करके रखेंगे, सेव करके रखेंगे, उतना ही अच्छा आपको ये रिजल्ट देंगे, उतने अच्छे फ्लावर फ्रूट्स देंगे। इन्हीं शब्दों के साथ चलिए अब अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।